अपने कर भी छोड़ो दिमाग से सो, व्हाट इज स्टैक एंड व्हाट इज हीप, फर्स्ट क्वेश्चन. सेकंड क्वेश्चन, हाउ स्टैक एंड हीप वर्क्स टुगेदर इन .NET. थर्ड क्वेश्चन, आई हैव अ क्लास. क्लास इज हैविंग सेवरल वेरिएबल्स. इट माइट बी स्टैटिक वेरिएबल, माइट बी मेंबर वेरिएबल, माइट बी कॉन्स्टेंट वेरिएबल, might be read only variable, we have a couple of different as a variables. When a stack is needed, when heap is needed, do you think it is in CSC India? Maine usko itna mara hai, am I right? Bahut mara hai usko mein uncle. Allah, he is in CSC. He is from MIT, 2009 pass out. So whenever I talk about in .NET, does CLR uses both memory for a stack and heap, or does CLR, because no OS is there, because CLR uses the service of OS. So CLR knows how a stack works and how big heap works. I don't want to go baby OS, stack and heap. If I go, I have to purchase, or I have to go for having a MCA book of operating system. I don't want to go very stack definition and heap definition. Point one. I am thinking stack and heap in terms of CLR. If I am a Java professional, I think about how stack and heap works by JVM. Because JVM manages their stack and heap. Here I am representing the .NET. If I go for C++ or C, then we have to go with the OS stack and heap, because C directly communicates to what? OS services. But I am sitting in .NET and we have two memory in OS, and these two memory has to handle by the what? CLR, otherwise I am running damn OS called stack and heap. So beta, what is stack first of all? You give me silent definition what is stack. Chalo mat, purani baaton ko yaad karo. Aapne purane bachche ho. Whenever we talk about the memory, two things come in mind. One is a stack and one is heap. What is stack? Stack is basically a continuous memory allocation. Basically we say about that it is a register. We know that in register we have a continuous memory. It means each one has a fixed size of memory, and it is in chunk of memory that is in your register. That is your when we talk about the stack, it is all about your register. Because we know that the size of stack is very limited. So obviously when we have to work with the large memory area, we have to go with heap section, because heap store a large amount of data. Now, this is all about the stack and heap by the OS. The stack somewhere uses CPU lifecycle, reprocessor time, or we can have a book of OS, we can learn more about stack and heap. My question is CSC. I'm asking you how a stack and heap is being managed by the CLR. I don't want to go better the stack and heap of OS. I explained easily with you. I don't want to learn a stack and heap. I can go a stack and heap by operating system books. But the question is that I'm learning a .NET Java. These two applications, how they can run without memory. Any app in this world cannot work without memory. But the problem is that I am handling the memory. Basically, this is handled by the CLR. So we develop the application. Sumit, we develop the application. And CLR uses stack and heap behind the screen. So my debugger cannot go in that portion because it is totally encapsulated. But you want to go stack programming in C#. There is a class called stack tracer class.
stack tracer class in .NET. By this class, you can see whole stack, how stack works. And by garbage collector class, you can manage your heap. So, but seriously, but without stack tracer class, without not knowing the garbage collection, I don't know how stack and heap works. Because I said .NET runs over CLR and CLR runs over the what? Those memories. If I go better debugger, what debugger can go? They never go stack and heap. They can go only your memory area. Debugger has some limitations. Debugger can move in the application memory, not in a stack memory and the heap memory. Because it is being managed by the what? CLR. I get very excited in my program. Cursor shows the first line, yellow line, ready, whatever line. They point out me. But they point out me better in the memory of my application, not the stack memory, empty, but heap memory. So by debugger, I can see the program flow. I can see only program flow. Where is my cursor? Where is my location? Where I'm getting exceptions? I can get some idea about the debugger. But by debugger beta, I cannot go beyond of my limits called pointing the stack memory and the what? Heap memory. So what .NET has done, they have made two class. One called garbage collector class and second called stack tracer class. By these two class, I can see what is in a stack and what is in heap. You get a point? We are assembled here for learning. Oops, fine. We don't want to go stack and heap right now as the OS topic. Fine. As you said, it is concerned to register part, chunk of data, fix size and all this. Basically, bookish knowledge of a stack. I'm asking maybe, if I write a class in C#, forget Java. If I write a class in C#, I have several doubts. Someone says, string is a reference type. Someone says, int floor char bevel is a member type. I mean value type. Now it is doubt here. Hum bolte hain sunit class mein, object is a collection of variables. Hum bolte hain, Mohan Agarwal, iske company ka, as a project manager, mere takkar pe, mere knowledge ke takkar pe, Mohan Agarwal, ab tak ka sabse top level banda. वो कहता है संदीप तुम बोलते हो ऑब्जेक्ट इज अ कलेक्शन ऑफ वेरिएबल्स आई एग्री विद यू बट ये तुम बोलते हो साथ में इंट फ्लोट कैट डबल इज अ वैल्यू टाइप इफ इंट कैट फ्लोट इज अ वेरी वैल्यू टाइप इट हैज टू गो इन स्टैक उस बंदे का पॉइंट है इंट फ्लोट डबल आपका जो है बेटे ये वैल्यू टाइप है आप बोलते वैल्यू टाइप कहाँ जाएगा बोलो स्टैक में जाएगा फिर आपने क्यों बोला ऑब्जेक्ट इज अ कलेक्शन ऑफ वेरिएबल्स इफ ऑब्जेक्ट इज नॉट बेसिकली कलेक्शन ऑफ वेरिएबल्स व्हाट इज एन ऑब्जेक्ट देन देयर आर टू लाइंस वी हैव इंट्रोडक्ट कॉल कॉन्ट्राडिक्ट आई हैव व्हाट इज कॉन्ट्रडिक्शन हियर यू से ऑब्जेक्ट इज अ कलेक्शन ऑफ वेरिएबल्स एंड सेम टाइम यू से बेबी इंट फ्लोट डबल are of value type. Those have to have the part of the what? Stack. Value type. Value कहाँ जाएगा? Stack में जाएगा ना? But बेटे मैं class में लिख रहा हूँ int age. Int age. सर book बोलता है int जाएगा stack में. और तू सर बोलता है debugger के द्वारा int age कहाँ बंद है बोलो? Object में. अब ये इसके मैं wait कर रहा हूँ. भाई को तुमने करो किसी कॉस्ट में लगाओ इसका जवाब खोजो आज साले खोजना यही खोजना है कल कुछ और पढ़ाना है आज खोज के जाएंगे इस काम से प्लीज थिंक एवरीबडी राइट नाउ इज ए क्लास SCL आप बेटे खड़े रहो अब सुनो जल्दी आओ प्लीज मूव फास्ट
अच्छा चेयर है सर, यहाँ चेयर है ना। अरे हाँ कुछ नहीं करेंगे, हाँ हाँ तुम तो डरता है मेरे से। सुन बेटा, सारे तो मैं आज ठीक करा कुछ बेटे। बेटा ये है, एक बंदा मेरे संकट में आया 2010 की बात है, ठीक है। ये जो मोहन अग्रवाल, ये जो सीनियर पुलिस मैनेजर इन आर्ट सिस्टम, मुझसे उत्फान से पूछता है डेमो में। बंदा क्वेश्चन लेके मेरे पास आया था, मुझे परेशान कर कि उस तरह का बंदा दे वॉन्ट ट्रस्ट मेडी ऑन द कोचिंग सेंटर, राइट, दे डोंट वॉन्ट टू गो इन द कोचिंग सेंटर टू लर्न बाई एनी वन। ही सेज टू मी इन अ वेरी फर्स्ट डे इन क्लास ऑफ .NET There is int age, okay? We forget all the variables. Think only variable called age. Age is the integer type. And you said in very first line, Sandeep, int, float, char, double, int, float, double, all are of value type. All are of value type. So all are of value type. It means this variable has to have the part of a stack. But when we run the program, if I go for debugger, Sumit, if I go for debugger and point the cursor ready on the object, it show the age. So what is the mean of reference type and value type? I'm not getting. Agar beti variable agar object mein nahi jayega, to phir object mein kya hai? वेरिएबल कहां जाएगा? मान लो मेरी बात, मैं पढ़ाने भी नहीं बैठा हूं, सब कुछ मैं पढ़ाऊंगा जी। अगर ये वेरिएबल अगर स्टैक में गया तो बुक की लाइन सही है, और सेकंड बोलता है ऑब्जेक्ट इज ए कलेक्शन ऑफ वेरिएबल्स। मैं अगर कौन सा वेरिएबल लू? पहली क्लास तुम्हारे हिंदू जैन मोहन अग्रवाल, सबका नाम तो याद नहीं है, पूरे टीम लेकर आए थे फर्स्ट डे। हाँ बोलो, माय क्वेश्चन क्लियर टू सर? प्लीज फॉरगेट द क्लास, आई टॉक सिंपली अबाउट इंट। इंट इज अ वैल्यू टाइप एंड फ्लोट इज अ वैल्यू टाइप। हमारा एग्री विद यू? यू एग्री विद मी? क्या if it is in the int type, it has to have the part of a stack, true. But when you run the program, what is an object, what is the size of the object? By garbage collector class you can find the size of the object, and by the stack tracer class you can go for finding what is in class. Because .NET runs over CLR and CLR manages stack and heap. Because stack and heap, these two are memory location in running in operating system. I am not a programmer of C this time or C++. I can see directly the stack and heap. That is running directly on the OS. I'm running in .NET or running in Java. So .NET cannot directly communicate to stack and heap. They communicate via certain classes which is being provided by the CLR call, stack tracer class and garbage collector class. And this class has a function called total bytes. Total bytes. Total bytes. प्रोग्राम बना हुआ, प्रोग्राम मैंने खोल रखा है कुछ देर पहले, चलाया, आउटपुट आ गई फर्स्ट क्लास। हम हीप का साइज निकाल सकते हैं, स्टैक में क्या चल रहा है हम निकाल सकते हैं। देयर इज अ ब्रेन मैपिंग। आई हैव इन मेडिकल साइंस देयर सेवरल टर्म्स, आई डोंट नो मच एंड मोर टर्म्स, माई फादर वॉज नोज, देयर सेवरल वेज आई कैन फाइंड आउट व्हाट इज रनिंग इन अ ब्रेन।
you got brain mapping, brain diagnosis. There are several tools, or in medical terms, what is running in your brain, I can find out. So there are several tools in the audit framework. You can go for stack. You can get better 20 tools for a stack in .NET. 20 tools. Because you're managing the memory, or you're joined as a project manager in good company where you can contribute in a performance of RAM and the memory. You can go for just Google and search tool for stack in .NET. Search tool for IS in .NET. The several tools are running there now. And one is called Stack Tracer Class. It is given by Microsoft.NET. And 19 are rest are free tool you can get from the internet. As you can get IS performance by different ways. The several tools are provided by graphics ways, even though you can see. You can see this tool. You can see this tool. Sir, value type or reference type का क्या मतलब? सर मुझे बताओ, अगर एज के पहले इंट लगा है, इसको ये लोग बोलते हैं वैल्यू टाइप. ये वेरिएबल कहाँ जाए? बेटा पूरा बहस कर, मैं तेरा मास्टर हुए नहीं पहली बार, ठीक है? इस आपने मुझे इतना मार खाया, बहुत मारा इसको मैंने, 2009 में. सर वैल्यू टाइप को आप क्या समझते हो? व्हाट इज वैल्यू टाइप? अगर मैं यहाँ लिख दूँ साथ में स्ट्रिंग वाई इसका कोई झंकार, अब बोलते ही हो गया रेफरेंस टाइप. क्या मुझे डीबगर के द्वारा, अभी चलाते हैं डीबगर आपके सामने, क्या मुझे डीबगर के द्वारा हीप में ये दो नहीं मिलेंगे? मिलेंगे आया ना बताओ. अगर नहीं मिलेंगे उसका एक मेरा जवाब है, मैं गार्बेज कलेक्टर क्लास का बनाऊंगा ऑब्जेक्ट और जी डॉट टोटल बाइट्स करके इसकी साइज देख लूंगा. इसमें तो साइज ऑफ इन सी प्लस प्लस मैंने पता कर लिया है. हाउ आई कैन फाइंड आउट दी साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट बाय गार्बेज कलेक्टर क्लास इन .NET फ्रेमवर्क. सो व्हाट हीप इज इन हैविंग आई कैन फाइंड आउट बाय गार्बेज कलेक्टर क्लास. व्हाट स्टैक इज इन हैविंग आई कैन फाइंड आउट बाय स्टैक ट्रेसर क्लास. हमने प्रोग्राम बना के देख लिया, फर्स्ट क्लास चल रहा है. अब बेटा खोलो लिंक, अब पढ़ाओ, ठीक है? हम भी डाउट में, आप भी डाउट में. चलो नहीं चल रहा यार, कुछ लोग मेरे बाप चल जाओ प्लीज. आराम नहीं छोड़ दो कर लीजिए. देखो चल रहा है आगे चलो. एक आवाज नहीं बैठे, कोई आवाज नहीं, ठीक है? परसेप्शन से खेल रहे हैं और कॉन्सेप्ट से खेल रहे हैं. समझ में नहीं आ रहा मैं किसको क्या बोलूं. मैं आपके माइंड को चेंज करने बैठा हूँ, सब एक टाइम लगे. इसलिए आपको यकीन करवाने के लिए चार लिंक दिया और उसमें से एक लिंक बीसी के बंदे का लिखा हुआ. इसलिए कल तक वेट एंड वॉच के अभी कोई बाहर जाके हम कंक्लूजन नहीं निकाले. जब कल सुबह मिलेंगे 7:30 बजे तब कंक्लूजन निकालें, राइट? क्योंकि जो पढ़ते आए हैं पूरा परसेप्शन चेंज होने वाला है. डोंट ट्राई टू डायग्नोसिस इन अ डे.
you, Radha. Thank you, Radha. अभी हम कंक्लूजन नहीं निकाल रहे, रात पूरी मेरे साथ तुम्हारे साथ, हम जब कल मिलेंगे 8:30 हेल्दी माइंड से मिलेंगे, पर अभी कोई कंक्लूजन नहीं निकले, ठीक है? चलो मैं शुरू कर, ठीक है? अब फर्स्ट ऑफ ऑल यू वुड लाइक टू गो फॉर फाइंडिंग अ डेफिनेशन स्टैक. इसको जो बोलता है बोलने दो, आई नो वट इज स्टैक. इज अ काइंड ऑफ मेमोरी, इट इज लाइक एज अ बॉक्स यू नो ऑफ मेमोरी, ठीक है? इट्स अ बॉक्स ऑफ मेमोरी, फाइन. वेन एप्लीकेशन रन्स it will be filled to some extent with internal information that a stack points pointer shows. ek to bilkul line fill ho gaya, samajh mein aa gaya stack kab banega, run time table. definitely compile time pe kya bana, bolo beta data bana. jab tak class memory mein load nahi hogi, memory mein load nahi hogi stack nahi hai, to iske ek line se hamara man ka tension dur ho gaya. It will be filled to some extent with internal information. Then a stack pointer shows next free space in the memory. Defining a new variable means that a free space will be allocated to that variable in a stack, and a stack pointer will point to what? Next free address or free space. This is a case. There is a case where stack is running in the OS and heap is running in the OS. We have stopped the .NET still right now. It's a starting phase right now. You can go to file, new console, write a class, hardly matter. When you compile the class, doesn't matter. But when you run the class, it matters. It is an empty area. Nothing is fitted. As you got a mobile and you want to go for this, means you want to performing certain operations and not resulting at is came to at your end. It is a time we can go for processing. The result time comes into picture. Now it's a starting. Now there is an int is equal to a. There is an int a is equal to 10. The stack will change to this. ठीक है, ये मत कहना कि एक को लिखते ऐसा हो गया, तुम रन करोगे तो ये ऐसा बनेगा. सब कुछ रन टाइम पे, कंपाइल टाइम पे कुछ नहीं है मेरे बेटे. कंपाइल टाइम पे जावा की डॉट क्लास है और डॉट इन की असेंबली है और सी का ओबीजे फाइल और कुछ नहीं. एक सी बनता है रन टाइम पे. और ये मत कहो कि जो आपने सी शार्प की एक सी बनाई है वो बेटा एग्जीक्यूटेबल ई एक्स सी नहीं है, वो असेंबली है. देयर इज अ मेजर डिफरेंस बिटवीन ई एक्स सी एंड ई एक्स सी इन डॉट नेट. आर ई एक्स इन माई जमाना, यू नोज व्हाट आई एम सेइंग, दैट वाज बेबी एग्जीक्यूटेबल ई एक्स सी. एंड योर जमाना ई एक्स इज कॉल्ड व्हाट? असेंबली. चलो, सो व्हाट इज इन हीप? Another type of memory, but this time it is not a stack. Although this memory is not in a stack, true. There is a pointer. There is a pointer in a stack. Oh my God! There is a pointer in a stack. There is a pointer in a stack to point to this memory. It means in a stack there is a pointer. In a stack there is a pointer. That pointer is pointing to what? That memory. And whose memory? Called heap. It means stack and heap
is linked by pointer. Like two node, the second node and the first node. So first node is pointing to second node by the pointer. But not as a doubly linked list. It is a single linked list. So stack is having a pointer. That's what bolna. Stack is having a pointer to point to that memory is called heap. But doesn't mean heap can point to a stack. It is like single linked list. Chalo. Well, good ahead. If there is a pointer in the stack that point to this memory. It means, Sumit, it means better, I don't want to make any program explicitly to create a memory for a stack. But to point other memory, I have to create what memory. Means Jhankar sir is wanna go for watching a TV for a minute. He has to allocate the memory for a TV and he can watch. And he has got two pointers. It's called one, two eyes, called one pointer. Two eyes, one pointer. Never two eyes, two pointer. Because there is single CPU. Really one fix, one eye is there and second eye is there. Okay. So there is a pointer in a stack that pointed to this memory. Now see very who is a pointer in a stack. To whom's usability is a pointer? I say Jhankar is having eyes, is called pointer. He's watching to me and watching the TV. Doesn't mean he has allocated a memory for me. I'm allocating the memory and is watching to me by the eyes. It's called pointer. So in a human person, eyes is a pointer which can point to someone. But who is in a stack? Which pointer is in a stack? It is a use pointer. It is a far pointer. It is an application pointer. It is a near pointer. Which very pointer is there in the stack? It is application pointer. Not a use pointer, not a use pointer, not a far pointer or near pointer. There are four types of pointer. Use pointer, the far pointer, the near pointer and the application pointer. It means programmer has to create a pointer. Programmer has to create a pointer in a stack to point that location. It means if he has got the eyes, he can watch something that is going. And what basically watching is there are. It means he has to have a eyes. It means he is creating a eyes to point someone. So which pointer is there in that stack? It is called application pointer. It is given in the book of data structure by Tannenbaum for stack and heap. It's called application pointer. So how I can create application pointer? How I can create application pointer to point that memory location called heap? Now this line, Jhankar sir, aapki line hai. There is a pointer. How class works? Go like this. And how object works? Go for that memory. Jisko bolta hai main point karunga. I can make a several question from this point. There is a pointer in a stack. Point to that memory. Means he is a heap, he is a what? A stack. So how you can assign the pointer in a stack to point that memory? This is called Sumit SCL. Sale ko chhodo isko. Isko chhodo abhi. Abhi tum pure class ko empty rakho. First we create baby.
association between stack and heap. So don't go for initially member with the neck class or blah blah with the neck class. First you, it means, oh my God, oh my God, it means I am learning data structure. I was really creating a pointer, am I right? In data structure to point other location. How baby? Pointer node ka next is equal to null. Node ka next is equal to null. Or node ka next is equal to node. Us node ka next is equal to basically what null. I was writing struct, struct, list, this, this, one pointer. One pointer. Oh my God. The man who has learned the data structure, if he learns oops, is a great for my sadharji. If I give a class for a minute, he can teach you better than me because he knows what is data structure. Because he knows I was writing a pointer in a struct. I was writing a what? Pointer in a struct. And by that pointer, we can point to what then next memory location. It means oops is a simplified version of the data structure. Where really everything is encapsulated, I don't want to go for stack and heap. So there is a very major problem. The man who learns Dot and Java, or even the design pattern, or SharePoint, even though he knows better whose concepts, he is having a problem with the word pointers. Because oops, encapsulates the feature of the memory management and gives you only the outer layer called polymorphism, or early binding, or late binding. But man who made a program by letter C pointer, letter C data structure by Yashwant Kanatkar, they have given struct LIFO, struct linked list, struct doubly linked list. He has taken two pointers there. So, but yes, socho, iske piche sir, pura data structure chal raha hai. Hame pata nahi iska. Aur simple aate hain, SCL. SCL, H, new SCL लिखते हैं। अगर structure नहीं बनाते हैं सर, अगर मैं C में होता, इसका बोलो क्या बनाता? Structure बनाता। It means writing this point line, सुने? How class works? What is class architecture? Now class and object encapsulate complete data. How? Write SCL space H new SCL. Ready? This is encapsulating several philosophy, and surely by H we can call a ready functions. By H ready we can call a base class function. Sahle ki body se oops ki ganda. Follow. ये बनने के बाद का सोच रहे हैं. अब बेटे इस लाइन का देखो क्या बनता है. इस लाइन, इसी लाइन से तुम्हारी स्टैक बनेगी और बोलो ही बनेगी. इसी लाइन जाके खोलो डेटा स्ट्रक्चर की बुक स्टैक एंड ही बाई टैनबा. इसी लाइन से बेटे स्टैक और ही बनता है. या मुझे प्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी सी में किसकी? स्टैक और हीप की प्रोग्राम. तो बेटे क्लास के आने से ये फायदा हुआ हम स्टैक से बच गए बेटे. और डाली ऑप्स के आने से ये फायदा क्या हम हीप से बच गए. अदरवाइज प्रोग्रामिंग कर. एज यू कैन सी बेटा कलेक्शन व्हाट कलेक्शन एंड जेनरिक्स वी हैव सेवरल क्लासेस इन कलेक्शन व्हिच कैन सिंपलीफाई डेटा फॉर एंड एंड सॉर्टेड क्लास. नीचे आओ प्रोग्राम मत देख अभी. बस अंतर है इसने लिखा है पर्सन स्पेस पी न्यू पर्सन. हमने लिखा है एसएल स्पेस एच न्यू पर एसएल. बेटे वेरिएबल को मत देखो फिर पंगा हो जाएगा. मत देखो क्या साइन कर रहा है. आप देखो आपके पास क्या है. देर इज ए पी देर इज ए एच. दिस इज कॉल्ड रेफरेंस. इफ इट इज ए रेफरेंस बेटा यहां देखो. If it is a reference, this line is similar to it. SCL star H.
these are friends. But thanks God, जो सरदार जी पढ़ाता है उससे अच्छा बंदा सक्सेना के हमें इस इंडिया में फिलहाल नहीं मिल सकता, हमें उसकी नॉलेज पे कर जो आते हैं सरदार जी. मेरे सक्सेस के पीछे वो सरदार जी का बहुत ज़्यादा हाथ है जो यहाँ पढ़ाते हैं डेटा स्ट्रक्चर एंड सी. वो ऐसे ही बंदा नोकिया का सीनियर प्रोजेक्ट मैनेजर नहीं बन गया. एक्सपीरियंस का मतलब ये है, इट इज अ पॉइंटर, इट इज अ पॉइंटर पॉइंटिंग टू व्हाट एस सी, बिकॉज इस पॉइंटर का मुझे भी एलोकेट नहीं हुआ है. सर किसको पॉइंट करेगा ये? अपने आप को. नेक काम कर हम कुछ भी खोजेंगे पॉकेट में खोजेंगे अपने कुछ भी खोजेंगे और थोड़ा फील करेंगे अगर बगल क्या है. हर स्टेप मेरी डर के चलेगी उस रूप में. इट मीन्स मैं इस पॉइंटर से इस एसएल का हर चीज पॉइंट कर सकता हूं. राइट? पर बेटे इस पॉइंटर में हम कुछ होल्ड नहीं कर सकते. इसलिए कुछ डेवलपर लोग क्या लिखते हैं यहाँ पे फिजिकल तो बोलो कौन सेफ्टी के लिए क्या लिखते हैं बोलो नल लिखते हैं मानते होंगे. और इसी को तो मतलब कैसे लिखते हो डॉटेड में एसक्यूएल डेटा रीडर आज जी बोलो कौन सर जी हर लाइन पे सी चल रहा है. कहाँ हुआ हर लाइन पे सी चल रहा है हर लाइन पे डेटा स्ट्रक्चर चल रहा है. मतलब मेमोरी की बात उठ रही है वहां पर. हमने लिखा इसको डेटा रीडर स्पेस आर डी बेटे बैकग्राउंड में क्या हुआ है इसको डेटा रीडर स्पेस स्टार आर डी आप मनीष के जरा देख झंकार से देखिएगा जरा. तो देखिए पी को कहां रखता है. अगर बेटा पी तुम्हारा रेफरेंस अगर तुम्हारी क्लास अगर रेफरेंस टाइप है इफ क्लास इज रेफरेंस टाइप इट मींस उसका जो बेटे पॉइंटर है वो बोलो कहां है स्टैक है. बेटा ये लोग बोलते हैं जावा और डॉट सारे गधे बोलते हैं कि जावा और डॉटेड में जो क्लास है वो रेफरेंस टाइप है. क्लास में लोग बोलते हैं रेफरेंस टाइप और स्ट्रक्ट को बोलते हैं बेटे जो वैल्यू टाइप. ये क्यों भूल जाते हैं अगर स्ट्रक्ट अगर क्लास रेफरेंस टाइप है उसका जो पॉइंटर होगा वो किसको पॉइंट करेगा यार. वो अपने आप को पॉइंट करेगा. हाँ तो उसमें तो मेमोरी एलोकेट कर दोगे वो दूसरे को पॉइंट करेगा. Man knows better C and data structure. He learned absolute proof concepts. The class and object encapsulate the complete data structure. And rest are hypothetical. Software engineering, you wanna go polymorphic, you wanna go inheritance. It is just customization of software. You can go for classification of classes. Which comes by the practice. कि मैं किसको किससे इनहेरिट कर दूं. सर देखिएगा मैंने इस बंदे का क्वालिफिकेशन पढ़ा है. तो बेटे देखो इस ब्लॉक में सर देखिएगा ब्लॉक में सुमित सर क्या है. ब्लॉक में बेटा पी है और पी है एक एड्रेस. पी सर बोल क्या है एच क्या बोले एक पॉइंटर है. अगर पॉइंटर है तो बिना एड्रेस का नहीं हो सकता. और सुनना ये अगर बेटा पॉइंटर है तो किसको पॉइंट कर रहा है एस सी एल को. बट अगर बेटे इस पॉइंटर की अगर मेमोरी एलोकेट हो गई सुनना अगर इस पॉइंटर के साले मेमोरी एलोकेट हो गई अभी किसको पॉइंट करेगा बोलो उस वाले को. अरे बोलो यार अभी हम गेट के पास खड़े अंकल मेरी घर बंद है ये ताला खोल रहा है
मैं ताला जब तक नहीं खुला है मैं इसको देख रहा हूं, जहां ताला खुल गया ओ भाई मैं घर में आ गया। अभी मेरी आंख मेरे को पॉइंट नहीं कर रही है, बोलो क्या, उस मेमोरी को पॉइंट कर रही है। और मेमोरी बोलो कौन है, वो हीट है। इसलिए ये दिस इज वैलिड, दिस इज वैलिड, दिस लाइन इज वैलिड। तो अब आ जाओ नेक्स्ट पार्ट पे, वेरिएबल मत देखना, इसके थ्योरी को पढ़ो। एज यू कैन सी, एज यू कैन सी वी हैव पी, वी हैव पी विच इज इन स्टैक एंड वी हैव एन एड्रेस इन इट। तो बेटे इस पी के एड्रेस में किसकी वैल्यू है, उस मेमोरी लोकेशन की जहां तुम्हारी क्या चल रही, बोलो ऑब्जेक्ट चल रही। अभी कोई कंफ्यूजन नहीं, अब एक महान बंदे को अभी पढ़ रहा हूं, मुझसे नहीं पढ़ रहा, इस महान बंदे को पढ़ रहा हूं। अभी अपना कोई बकवास दिमाग मत लगाना करो। वी हैव पी विच इज इन स्टैक एंड वी हैव एन एड्रेस इन इट एंड विच इज द एड्रेस ऑफ अ वेरिएबल इन उसके बाद क्या बोल एड्रेस है, किसका एड्रेस है, जिसकी मेमोरी एलोकेट भी है। और जब तक बेटा मेमोरी एलोकेट नहीं हुई है तो वो किसको पॉइंट करेगा, बोलो एचसीएल को पॉइंट करेगा, हमारा राइट नहीं है, सी बोलो अब मैं सी खोलता हूं सामने, रुक जाओ छोड़ूंगा नहीं करेगा। अंकल डाल दो ना गाना, वाह सर क्या गाना है, मजा आ गया, थैंक यू सर, आपने मुझे पुराना दिन याद दिला दिया। सोचो रैम, सर जी रैम ऑपरेटिंग सिस्टम, हार्ड डिस्क को मतलब ही नहीं है, हार्ड डिस्क डार्लिंग जहां आ गया उठे आ गया सिविलाइजेशन, और स्टैक ऑटोमेटिकली वॉश अप होता रहता है, यू डोंट नीड टू कंट्रोल द स्टैक बट यू हैव टू कंट्रोल द हीप बाय द गार्बेज कलेक्शन। व्हाई?
मैं दिखाता हूँ. When the operation goes on, when the operation is completed, the stack will be free right now. It's just really like I say, you have seen the mixie. You have seen the mixie. What is mixie? Sardar has given me in 2003 the mixie example. Mixie. That's Sardarji. What is this, Sandeep? Have you seen the mixie? I say, I have seen the mixie. Now mixie has two parts. Where one part called input, and second one part called what? Output. That output is called baby heap. When we write your fruits, your banana, your जो रखते हो, वो जहाँ रखते हो बेटे, उस रास्ते से heap का रास्ता जाता है, और वो निकलता गया, और automatically क्या बोलो, wash off होता गया. आपको सफाई करने की आवश्यकता नहीं है. If you have got a better mixture, then क्यों? तीन एरिया है बेटे. एक एरिया से आप डालते हो, दूसरे एरिया से उसकी जूस निकलती है, और जो एरिया बचा हुआ है, जो गार्बेज एरिया है, जैसे टास्क कंप्लीट, जितना आपने डाला था वो ऑरेंज, उसका जितना बचा हुआ रिमेनिंग पोर्शन है उस एरिया में जा रहा है. तो स्टैक क्या है? ऑटोमेटिकली क्या हो रहा है? बोलो, वॉश ऑफ हो रहा है. Am I right? और हीप में जो आपकी जूस जो पड़ी है, जूस जो निकल कर आया है, ये सोचो उसको कैसे कंज्यूम करना है. तो लंबा छोड़ोगे तो बेकार हो जाएगा. Am I right? Most frequent users and least frequent users. हीप गार्बेज कलेक्शन के अलावा किसके ऊपर चलता है? Most frequent users and least frequent users. सर होगा ना, होगा. जब आप उसमें ज्यादा मेमोरी कंजम्पशन करोगे, ज्यादा कोड लिखोगे, तो सर स्टैक का साइज 8 बाइट है. क्यों? यस नहीं, स्टैक का नहीं, आपके पॉइंटर की साइज. यस 50 पॉइंटर बना लो. एस एस पे एच, एस एस पे एच वन, एच थ्री, तीन पॉइंटर बने, और डॉट भी कुछ मॉडल स्टैक में एक पॉइंटर के साइज को जो बोलते हैं 8 बाइट्स. उसका आपका 16 केबी है सर, तो कैश मेमोरी होता है 16. आपको कल बताऊंगा स्टैक फिगर केबी में, याद रखना. यस, स्टैक का साइज केबी में, केबी में. ये पॉइंटर से आप काम कर रहे हो सर, पॉइंटर से. लास्ट क्लास भूल गए, हम उड़ा रहे हैं वो पतंग, और पतंग का जो डोरी है उस एरिया को पॉइंट कर रहा है. अब मेरे पास छोटा सा एक धागा है, वो मेरी पॉइंटर है, उसका साइज क्या नेग्लिजिबल है. और जहां पतंग उड़ रही है वहां मेमोरी साइज है. क्यों? हवा, फ्रिक्शन, एयर, सबका वेट आ रहा है बेचारा. वो एक्सरे में आता है, वो गिर जाता है. सर आप कुक्स नहीं कर रहे डाली, आप पॉइंटर पर पॉइंटर से आप सारा काम कर रहे, आप पॉइंटर से सारा काम कर रहे हो. अब सर देखो, यहां अभी तक सब कुछ दिखाता हूं, एक से लिंक है यार, पूरी आरएनडी करके आओ सर एक ऊपर. और सरदार जी को बुलाया था एक दिन बीच में, आई हैव कॉल सरदार जी इन अ डे टाइम टू डिस्कस दिस मैटर राइट नाउ. I have called Sardar ji in a day time. परसों आए थे मुझसे मिलने. सर ये क्लासरूम विजुअलाइज है. हम सर चाह के लिए गुरु इस रूम के बाहर की चीजों को नहीं देख सकते. मैं चार के लिए नहीं देख सकता हूँ, पर मुझे यहाँ तक अमेरिका देखना है. इसको सर यूज पॉइंट पर मैं कम इंस्टॉल करूँ, कुछ भी इस डोमेन से बाहर कैसी देखना है. एग्जैक्टली, हमें रिमोटली फंक्शन कॉल करना है इस वक्त, तो डेफिनेटली ज्यादा मेमोरी लोकेशन लगेगी. उस रूम में बैठे क्या चल रहा है हम चार के लिए देख सकते हैं इस वक्त. मेरी जो दो आईज है वो एप्लीकेशन पॉइंटर को.
pointer का मतलब address है. Yes. Pointer is a memory block which can point that address. Exactly. That's the very proxy. That's the proxy. See, the extended word of use pointer and var pointer is called proxy. Proxy is a kind of pointer which can point some more address. नहीं यहाँ लेगा तो वहाँ तो पूरा मेमोरी एलोकेट हो चुका है. अभी दिखाते हैं आपको, एक प्रोग्राम बना के दिखाते हैं. छोटा सा देखो, मैं सी खोल के बैठ गया. अब मैं सी में यूज कर रहा हूँ सी प्लस प्लस हार्डली मैटर. नाउ देयर इज अ वर्ड, देयर इज अ मेन, ये मेन. बेटे बताओ मैं यहाँ पे क्या लिखूँ. अगर मैं यहाँ पे लिखूंगा कैट सॉरी इन स्टार एक्स, बेटे पर इस लाइन को तुम समझो. आज सुन बेटे, आज इंट नहीं है, कुछ दिन बाद गधे बोलो कौन एक क्लास है. स्टार नहीं डाली, कुछ दिन बोलो कौन है एच है. इस दिन बोलते हैं क्लास का बोलो रेफरेंस टाइप है. अब बताओ इस एक्स में क्या है, इस एक्स में क्या है. अगर मैं यहां लिख दू सी आउट साइज ऑफ, अगर बेटे सुनो सुमित, अगर बेटे सी प्लस प्लस है याद रखना, एक पॉइंटर की साइज 8 bytes, 4 bytes. अगर डालिंग जावा और सी शार्प है, एक पॉइंटर की साइज 8 bytes. वो कहता ले रहा बोलो 8 byte. बढ़िया लेते ही मर जाएगा बढ़िया, भले बढ़िया अपना भला हो जाएगा. भला नहीं हुआ बढ़िया. वो हर में फायदा हो जाएगा. हाँ बेटा बाद में बात करते हैं. बोलो. हाँ बेटा बोल. आप बोल. हाँ कौन सी बिल्डिंग में थी ये बेटा? दो बिल्डिंग है वहाँ पे. अच्छा तो भी वो ट्रेडिंग डिवीजन है वहाँ तो भी. ब्लू कलर का शेड लगा हुआ उसके ऊपर, ब्लू कलर का शेड होगा पूरा बिल्डिंग में. हाँ वो ट्रेनिंग डिवीजन है. मैं बात कर लेता हूँ, मैं तो बेटा कॉल करता हूँ. मैं तुमको बेटा 1 घंटे में कर देता हूँ, ठीक है 1 घंटे. अब बोलो इस एक्स में हम कुछ होल्ड नहीं कर सकते. अब कुछ कहते हैं कि स्टैटिक फंक्शन कब बनाएगा गुरु, दोनों करेगी. हम एक क्लास का बेटे बना रहे ऑब्जेक्ट. अरे बंदर तुम क्लास का ऑब्जेक्ट ना बना रहा है, तुम दूसरे क्या बना रहे, बोलो पॉइंटर बना रहा है. तो एक पॉइंटर बना रहा है बस, और तो मेमोरी इसलिए एलोकेट करता है कि तेरा टास्क खत्म हो जाएगा, तो डेटा में कहाँ डालेगा बोलो, उस मेमोरी में डालेगा. एक मिक्सी और दो गोला तो क्या होता है वो. एक दिन मैं गया दुकान में, घर मखाना भूल गया मखाना, और मैं सोचा मखाना कैसे याद करूं,
10 मिनट सोचा मैं खाना बोलूँ सारा कैसे, हाँ मिल गया ये वाला। अब मेरे साथ ऐसा दिक्कत है कि डॉट के ना कुछ आता ही नहीं मेरे को। ठीक, एक मिक्सर और दो गोला भी साथ में है, लाइट भी है, सला ऑन भी है, मगर जहाँ डालूंगा मतलब जहाँ पे आएगा वो नहीं है। असल एक पॉइंटर है, मेमोरी एलोकेट नहीं है। असल तो देखते ना मेरे बैठ के कहा मुंह ना लगा दो गिरता ना करे ऐसा रखो इधर से तू इन चापा कलिन भी हाँ मेरे खड़ा है भैया, तुम्हारा नहीं पता मुझे, मैं तो खड़ा है खुद चलाया चापा कर मुंह लगा दिया। अब समझ आ गया पूरी कहानी, क्लास ऑब्जेक्ट क्या है। क्लास में एक पॉइंटर है और फंक्शन उस पॉइंटर से कॉल होता और उस फंक्शन का जो रिजल्टेंट है उस मेमोरी में जाता, वो कौन है बेटा की है। इसलिए स्टैक के पास हीप का रेफरेंस है हमारा, लेकिन हीप के पास स्टैक का रेफरेंस, जिसे स्टैक ऑपरेशन परफॉर्म करता है, हीप स्टोरेज है। बेटा बिल्कुल सही बोला था, शुरुआत में हीप स्टोरेज है। लार्ज अमाउंट कहाँ रखेगा बोलो, हीप में रखेगा। अब लेना क्या रखेगा इसमें, चार बाइट है, चार बाइट आपकी रिजर्व है, बट इसमें आप डेटा होल्ड नहीं कर सकते, तो क्या करें सर मुझे ये करके दिखाओ प्लीज सर, ये दिखाओ सर। अंकल यही से उप्स बनती है, इसी लाइन से मैं इनको क्लास करवा देता हूँ जीवन सीधा का। आपकी बात से कंफ्यूज हो गया, ये बोलता है कि पॉइंटर को स्पेस देता है, दोनों जगह लेता है, इधर भी दे रहा उधर भी दे रहा, इसी चीज से आपको जवाब पता है। नहीं बेटा अंकल जी मैं उधर जाइए ना, आप उस तरफ, हम पॉइंटर नहीं पढ़ा रहे हैं, हम ये पढ़ा रहे हैं व्हाट इज एच। एच इज ए पॉइंटर इन स्टैक, स्टैक के अंदर की मैं बात कर रहा हूं। स्टैक में अंदर अंकल कौन है, एक पॉइंटर है, और उस तरफ कौन है, उधर अंकल पॉइंटर नहीं है, उस तरफ कौन है, वहां पे एक मेमोरी है और ये पॉइंटर उस मेमोरी को देख रहा है, और फंक्शन को कौन देख रहा है, पॉइंटर देख रहा है, फंक्शन को पॉइंटर देख रहा है, ये बेटा पॉइंटर को फंक्शन देख रहा है। इसे बोलते हैं इनकैप्सुलेशन, हम फंक्शन को देख, पॉइंटर फंक्शन को देख रहा है और फंक्शन का जो रिजल्ट है वो कहां जा रहा है बोलो, उस हीप में जा रहा है। उसके हिसाब से पॉइंटर दोनों को स्पोर्ट कर रहा है, उसको भी कर रहा है। नहीं अंकल आप नहीं नहीं हीप में तो पॉइंटर है ही नहीं, कहीं बहुत ज्यादा जानकारी नहीं, नहीं नहीं वो गलत है, नहीं नहीं बिल्कुल गलत है, वो अलग अलग चीज है। एच एक पॉइंटर है, ठीक है, उस उधर जो है ना अंकल उसकी मेमोरी एलोकेट है, इसकी मेमोरी एलोकेट नहीं है। अगर स्टैक में भी मेमोरी एलोकेशन होता एक पॉइंटर का, दो मेमोरी एलोकेशन हो जाती। अब देखिए अंकल मैं 12 कैसे डालूं, यहीं से बेटे बनता है ऑब्जेक्ट। अब तक ये क्लास है, इसने बेटे बाला गोस्वामी ऊपर की बातें लिखता है, क्लास इज ए लॉजिकल एंटिटी। तुम क्लास से क्या कर सकते हैं यार, तुम बेटे क्लास से बस एक बस पॉइंटर बना सकते हो, बोलो कौन, जो स्टैक में जाएगा बंदर, न्यू लगाओ वहां पे कि आउटपुट कहां जाएगी बोलो, हीप में जाएगी। अब मैं चाह के भी सुमित सर मैं इसे 12 होल नहीं कर सकता मेरे बेटे, तो कैसे करें, बस एरर दिखाओ पढ़ने दो क्या है। फिर उस चार बाइट में क्या है मेरा बेटा, चार बाइट में ईट का मेमोरी एड्रेस, जैसे आप बोलते हो बेटे मेरे साइकिल की साइज इतनी 60 kg है, एक टायर से एक अर्थ का फ्रिक्शन देखा है कि कितना बाइट है, तो इस एक्स की जो चार बाइट है
आप उसमें वैल्यू स्टोर नहीं कर सकते. उसमें बेटे क्या बोलो, मेमोरी एड्रेस है. किसका मेमोरी एड्रेस है मेरे बाप? इंट का मेमोरी एड्रेस है. इंट का एक्स में इंट का मेमोरी एड्रेस है. अगर आप बेटे भी लगा दो कि सी आउट एम पर्सन ऑफ एक्स, इंट का मेमोरी एड्रेस आएगा. अरे बोलो यार, कि एक्स में वैल्यू नहीं आ सकता, ये पॉइंटर है. But the point is, I have got a vision. That's it. अब देखो, अगर मुझे इसमें स्टोर करना है, ऐसा देखिएगा गौर से, अगर मैं जो स्टोर करूंगा तो कैसे करूंगा? देखिए, अब आपका यही से पुंस की उत्पत्ति होती है. क्लास के बाद ऑब्जेक्ट की न्यू क्या लगा दिया? न्यू बोलो कौन? इंट. आज बेटा इंट नहीं रहा, सेलेस्टियल हो गया. अरे बोल यार. और बेटा न्यू के बाद इंट नहीं रहा, बोलो कौन आ गया? एससीएल हो गया. अरे क्लास को क्या बोल दिया? बोलो रेफरेंस. क्लास को गधे रेफरेंस बोल दिया बंदर. यहाँ पे एक्स क्यों, ये क्यों होगा फिर? यहाँ पे ये क्यों होगा? अरे बोलो. अब लो ये कर दो. अब बेटे देखो गौर, क्या देखो, अब तुम आराम से बेटा इसमें क्या होल्ड करेगा बोल. मैं कराओ होल्ड, लो करो सी आउट. मैं अपने जमाने में आ गया. एंटर द नंबर. बेटा मैं होल्ड करा रहा हूं. सो इस पॉइंटर में क्या है? अब उस मेमोरी के ऊपर, उस एड्रेस के ऊपर मेमोरी एलोकेट हो गया. और यहां दिखा बेटे पीटर नाम की वैल्यू है और 10 वैल्यू है. और यहां पे हमें ये दिखा कि पीटर और 10 बोलो कहां गए? बोलो हीप में गए. पर अभी भी डाउट है कि नेम और एज कहां है. ये तो बात हो गया बिल्कुल फाइनल कि वैल्यू कहां है. बोलो वेरिएबल कहां है, इसका भी पता करना है, आरएनडी करना है. और इसने अपने लिंक में एक कंफ्यूजन डाल के छोड़ दिया. विच वेरिएबल आर स्टोर्ड इन हीप एंड विच वंस आर स्टोर्ड इन स्टैक. इसने कहा गुड क्वेश्चन, इट डिपेंड्स ऑन द वेरिएबल टाइप. इफ द वेरिएबल इज प्रिमिटिव लाइक इंट डबल, देन द वेरिएबल विल बी स्टैक, अदरवाइज इट विल बी इन हीप. वही तो कह रहा है, हमें भी डाउट है यार, पढ़ तो चलो. एंड हम इसको बतलाएंगे आगे जाकर. इसने ऐसा बोल के छोड़ दिया. ठीक है, अब इस वाले लिंक को छोड़ो. इस लिंक से हमने पूछ ली, नो नेगेटिव ऑफ दिस लिंक. एटलीस्ट वी कैन ड्रॉ द फिगर इन अ इंटरव्यू कि व्हाट इज इन हीप एंड व्हाट इज इन स्टैक. वी कैन मेक सम लिटिल बिट ड्रॉ इन अ ब्रेन. नाउ गो टू सर नेक्स्ट लिंक. एक तो ये लिंक डाला था फर्स्ट, ये हमारी सेकेंड लिंक थी. ये देखते हैं कि मैंने पूरा तंग किया, मैंने अच्छा खा सकता. ये सेकेंड लिंक है बेटा, इसको पढ़ो ठीक से. अब पढ़ना उतना समय ना है. सर देखिए, इसने अपने एग्जांपल में दोनों लिया, हाउ दे वर्क टूगेदर. इसने बेटा इंट भी लिया है और स्ट्रिंग भी लिया है. अगर इंट लिया है तो उसकी वैल्यू कहां पे है? देखो, अगर बेटा स्ट्रिंग लिया है तो देख लो क्या है यहां पे. देखो वैल्यू कहां पे है? बोलो हीप में. और वेरिएबल का रेफरेंस क्या है? बोलो स्टैक. क्लियर हो गया? अगर इंट नाम की वेरिएबल है तो वह स्टैक, और उसकी वैल्यू भी क्या है? बोलो स्टैक. अगर रेफरेंस टाइप की वेरिएबल है, रेफरेंस टाइप की वेरिएबल है तो
देख लो यहाँ पे क्या है, उसको देखिए पॉइंटर बना दिया, याद रखा है उसको पॉइंटर बना दिया, उसको फिर से रेफरेंस में कन्वर्ट कर, तो उसको क्लास बना दिया, उसके लिए पॉइंटर बना दिया। चाहिए प्लीज, इसने साफ बोला यहां पे, साला तू चाहता क्या है? इट डिपेंड्स ऑन द वेरिएबल टाइप, इफ द वेरिएबल टाइप इज प्रिमिटिव लाइक इंट फ्लोट डबल व्हाटएवर इज इन स्टैक अदरवाइज इन अ हीप। अब तुम बेटे क्लास में कोई भी वेरिएबल रखो जो इंट आई है, इंट जे है, उसकी वैल्यू साइज बोलो कहाँ होगी, बोलो स्टैक है। अगर आपको देखना है जो कि मैंने कर लिया रात में बाय स्टैक प्रेफर क्लास, अब ट्रेस से देख सकते हो सिर्फ बहुत सारी चीज काम कर रहा है। ट्रेस खोलोगे ना बेटा पूरा स्टैक और हिट तुम्हारे सामने आता है, वहां जाकर तुम सर्च कर सकते हो वो लोकेशन कहां पर आता है, पूरा कर सकते हो, पूरा पूरा दिख जाएगा। अगर ये बंदा मैं आपको बोलता लग रहा मैं इसके कौन से स्किल है, इसे सीएससी निकाल दिया ठीक है बेटा। तो हमने दो लिंक आपको दिखा दिए ठीक है बेटे, अब अगले दो लिंक को आप पढ़ बोल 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 एक नया लोकेशन बना देगा। इस टॉपिक में इस वाले बैच में वो फॉल्ट तो नहीं पढ़ाएंगे, कुछ तो ही पढ़ाएंगे।